اچھا جی، میں اس وقت موجود ہوں لاہور میوزیم میں، جو کہ اشارہ قاتل کے اوپر ہے، مال روڈ پہ، تو یہاں پہ ہم موجود ہیں. یہ میوزیم جو ہے 1865 میں بنا تھا یہ، اور بعد میں اس کو 1894 میں یہاں منتقل کیا گیا اس سائڈ کے اوپر. تو چلیے اندر چلتے ہیں، جا کے لاہور میوزیم جو ہے اس کو دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کون کون سی پرانی چیزیں پڑی ہوئی ہیں. اس کی عمارت ویسے بڑی خوبصورت ہے، تو اندر جا دیکھتے ہیں کہ اندر جا کیسا ماحول ہے. سر یہ سامنے ٹکٹ آفس ہے، اور یہ ٹکٹ ملی ہے، یہ بڑوں کے لیے اڈلٹ کے لیے 20 روپے کی ٹکٹ ہے، اسٹوڈنٹس کے لیے میرا خیال ہے 5 روپے کی ہے. 1894 کا لکھا ہوا ہے، 1865 میں بنا تھا یہ، اور 1894 میں یہاں پہ اس بلڈنگ میں یہ منتقل ہوا ہے 1894 میں. تو ٹکٹ سامنے لے لی ہیں، ابھی ہم اندر جائیں گے جائب کر کے اندر سے دیکھیں گے جا کے کیسا دکھتا ہے. لیکن اندر سے جیسا بھی دکھتا ہے، اس کی باہر سے عمارت بہت خوبصورت ہے، اس کی بلڈنگ بڑی خوبصورت ہے. یہ جو بلڈنگ ہے یہ برٹش کلونیل پیریڈ میں بنی تھی، اور بڑی خوبصورت بلڈنگ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تاریخی عمارت ہے، 1894 میں بنی تھی یہ، بلکہ اس سے پہلے بنی ہوگی. تو چلیے اندر چلتے ہیں، اندر سے جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ خوبصورت، باہر سے خوبصورت دکھنے والی عمارت اندر سے کیسی دکھتی ہے. یہ میوزیم شارع قائد اعظم کے اوپر ہے، مال روڈ پہ. سب سے پہلے ہم وزٹ کریں گے تحریک آزادی اور جنگی ساز و سامان کی گیلری کو. یہاں نیچے جنگی ساز و سامان کی گیلری ہے، اور اوپر تحریک آزادی کی گیلری ہے. پہلے ہم وزٹ کریں گے جنگی ساز و سامان کی گیلری کو، کیونکہ یہ نیچے ہے. اور یہ دونوں جو گیلریز ہیں، یہ میری فیوریٹ گیلریز کہہ سکتے ہیں کسی بھی میوزیم میں. جنگی ساز و سامان اور تحریک آزادی، اس کی اہمیت سب لوگ جانتے ہی ہیں، اور آزادی کی اہمیت تو ہے ہی ہے، لیکن جو جنگی ساز و سامان ہے اس کی امید آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمیشہ سے تھی. جیسا کہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ سامنے کہ یہ پرانے زمانے کے جنگی آلات ہیں، تلواریں، تیر، نیزے، برچھے، اور یہ ڈھال، اور جو کچھ اس زمانے میں یوز ہوتا تھا. یہ ملکہ برطانیہ جو تھی، اس کی یہ سامنے اس کا اسٹیچو ہے جو یہاں لاہور میوزیم میں پڑا ہوا ہے، اور شاید یہ کنگ کا کو. یہ دیکھیں پرانے زمانے کے جو مختلف ادوار کے اس میں ہتھیار یہاں پڑے ہوئے ہیں، یہ بندوقیں پڑی ہوئی ہیں، آج سے جو 100 سال پہلے استعمال ہوتی تھی، 150 سال پہلے استعمال ہوتی تھی. یہ مشین گن ہے آج سے 100 سال پہلے والی، جو کہ برٹش کلونیل دور میں یوز ہوتی تھی. یہ مختلف بندوقیں ہیں جو کہ مختلف ادوار میں یوز ہوتی تھی. یہ اسی مشین گن کا ایک اور ویو ہے. تو اپنے اپنے ٹائم کے حساب سے لوگ اپنے لیے جنگی ساز و سامان جو بناتے تھے اس زمانے میں. یہ دیکھیں مختلف قسم کے کی جو بندوقیں تھیں، رائفلس تھیں اور پسٹل وغیرہ، یہ خنجر. تو یہ ہتھیاروں کی جو گیلری کہیں بھی دنیا میں ہو، میری وہ فیوریٹ گیلری ہمیشہ سے ہوتی ہے. یہ دیکھیں پرانے زمانے کے پستول ہیں، یہ خنجر ہیں، کس طرح کچھ اور آلات ہیں. تو یہ دنیا میں کسی بھی میوزیم میں میری جو فیوریٹ چند جگہیں ہو سکتی ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے جہاں پہ جنگی ساز و سامان پڑا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے. جب سے دنیا بنی ہے تب سے لے کے ہے، اور جب تک دنیا رہے گی تب تک اس کی اہمیت رہے گی، اور آنے والے دنوں میں تو اس کی اہمیت ہتھیاروں کی اور بھی بڑھنے والی ہے، کیونکہ جنگوں کا زمانہ شروع ہو چکا ہے. اور یہ سامنے سارا جنگی ساز و سامان پڑا ہوا ہے، پرانا بھی ہے، نیا بھی ہے، مشین گنز، اور یہ توپ کا بھی ایک حصہ پڑا ہوا ہے، نیزے، تلواریں، برچھے. اور سلمان بھی کافی انجوائے کر رہا ہے میوزیم کو وزٹ کرتے ہوئے، خاص طور پہ اس گیلری کو. یہ شاید کو توپ کا حصہ لگ رہا ہے مجھے، یہ راکٹ لانچرز، اس طرح کی چیزیں سب اس زمانے کی جو یوز ہوتی تھیں وہ تھیں. اور یہ چھوٹے گولے پڑے ہوئے ہیں، گولوں کے جو کھوکھے ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں کچھ. تو ہتھیاروں کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اور اب ہم یہاں سے یہ سیڑھیاں جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں، یہاں سے اوپر جائیں گے تحریک آزادی گیلری کی طرف. نیچے یہاں پہ
जंगी साजो सामान की गैलरी थी, और ये रास्ता जो ऊपर जा रहा है ऊपर यहाँ पे तहरीक़ आज़ादी की गैलरी है। तहरीक़ आज़ादी की गैलरी की भी अहमियत आप जानते हैं बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे ऊपर तहरीक़ आज़ादी जो है उसके मुख्तलिफ जो अदवार थे उनकी तस्वीरी यहाँ पे झलकियाँ हैं, जितनी शख्सियात जिन्होंने हिस्सा लिया पाकिस्तान की तहरीक़ आज़ादी में उनकी ज़िंदगी की तस्वीरी झलकियाँ यहाँ पे हैं, उनकी मसरूफियात की झलकियाँ हैं, और मुख्तलिफ जो इजलास हुए कॉन्फ्रेंसेस होती रहीं तहरीक़ आज़ादी की जितनी भी स्ट्रगल थी उसकी तस्वीरी झलकियाँ हैं। ये देखिए तारुफ़ तहरीक पाकिस्तान को मित्राना लिखा हुआ है, और तहरीक आज़ादी से मुतालिका और पाकिस्तान से मुतालिका और 47 से पहले और बाद का जो द्वार जो थे उनसे मुतालिक यहाँ पे बहुत सारा मवाद पड़ा हुआ है, तस्वीरें पड़ी हुई हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पड़ी हुई हैं। ये तहरीक आज़ादी के बारे में लिखा हुआ था बहुत कुछ, और मैं और सलमान यहाँ तहरीक आज़ादी की जो गैलरी है यहाँ पे भी पहुँच चुके हैं। यहाँ पे आगे आगे बढ़ेंगे आस्था पीछे और नीचे पीछे जो आपको सीढ़ियाँ नज़र आ रही हैं वहाँ से ऊपर आए हैं, और ये एक कॉरिडोर है यहाँ से हम आगे जा रहे हैं, और आगे जाके बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आने वाली हैं तहरीक आज़ादी के हवाले से। इमारत क्योंकि काफ़ी बड़ी है और गर्मी भी थी और ये इमारत एयर कंडीशन नहीं है, तो सलमान जो है वो गर्मी से थोड़ा परेशान हो रहा है। और ये है तहरीक आज़ादी की जो गैलरी है उसमें जो मेन जगह है वो है ये सामने मीनारे पाकिस्तान का मॉडल पड़ा हुआ है, उसके पीछे ये मीनारे पाकिस्तान का मॉडल है, और भी तहरीक आज़ादी से मुतल यहाँ पर बेशुमार चीज़ें यहाँ पड़ी हुई हैं। सर सैयद अहमद ख़ान, पाकिस्तान का कौमी परचम, और यह खूनी मार्का 1857, अंग्रेज़ दौर में जितनी भी तहरीकें चली हैं आज़ादी की, 1857 की जंग आज़ादी और पाकिस्तान की तहरीक आज़ादी। हमारी सलमान ऐसी भी बाहर रहे, सलमान के मज़े हैं भाई, एसी की ठंडी हवा ले रहे। और ये किसी पायलट की वर्दी पड़ी हुई है, अभी नंदन की तो नहीं है, लगता है किसी इसराइली पायलट की वर्दी है जो कि पाकिस्तान की कस्टडी में है, अभी एक इसराइली पायलट पाकिस्तान का कौमी परचम। ये आप सब लोग जानते ही होंगे कि पाकिस्तान की कस्टडी में इस वक्त एक इंडियन और एक इसराइली पायलट इस वक्त भी है, जिसने पाकिस्तान ने सिर्फ अभिनंदन को छोड़ा था, दो पायलट अभी पाकिस्तान के पास है। और ये हमारे वज़ीराबाद के मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, उनकी फ़ोटो लगी हुई है जो जिनको वादा साबत कहा जाता है, ये मेरे आबाई इलाके वज़ीराबाद से इनका ताल्लुक है। कुछ दिन पहले मैंने इनकी वीडियो जिनके मज़ार की वीडियो अपलोड की थी, कुछ दोस्तों ने देखी होगी, नहीं देखी तो देख लेंगे, मैं अपने इस वीडियो के नीचे उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का जो मज़ार है यहाँ करमाबाद वज़ीराबाद में वो मैंने दिखाया हुआ था उसमें, आप देख सकते हैं जाके उसको। और भी जितने भी तहरीक आज़ादी के हीरोज़ थे उनकी यहाँ पर ज़िंदगी के बारे में बताया। और ये सिक्का जात का आगे गैलरी आ गई है ऊपरी तहरीक आज़ादी गैलरी के साथ, ये सिक्का जात की गैलरी है जो मुख्तलिफ दौरों में जो सिक्के यूज़ होते रहे यहाँ पाकिस्तान और ये हिंद के अंदर जो साउथ एशिया जो है बड़े सगीर जिसे कहते हैं, यहाँ पे जो सिक्के यूज़ होते रहे मुगलिया दौर में, अंग्रेज़ दौर में, और मुख्तलिफ अदवार में जो सिक्के यूज़ होते, जो करेंसियाँ यूज़ होती रहीं वो इस गैलरी में यहाँ पर हुई है। और ये कुछ मेडल्स हैं जो तमगे जो कि सिपाहियों को दिए जाते थे, आर्मी के लोगों को दिए जाते थे मुख्तलिफ अदवार में, ये वो हैं। ये पाकिस्तान के जो फौजी एजाज हैं ये वो दिखाए जा रहे हैं, कुछ पुराने भी हैं बीच में जो उससे पहले दिए जाते थे। मुख्तलिफ किस्म के तमगे हैं, सिक्के हैं इस सेक्शन में, इसके अलावा यहाँ पे टिकट्स भी हैं, ये सिक्के रखे हुए बड़े सजा के यहाँ पे मुख्तलिफ अदवार में जो यूज़ हुए। उस आगे ये नोट हैं, कुछ करेंसी नोट जो कि पाकिस्तान बने के फौरन बाद जो जारी हुए या उससे पहले के जो थे, और नए पुराने मिक्स इसमें हैं, ज़्यादातर पुराने दिखाए हुए हैं जो पाकिस्तान में जो करेंसी नोट यूज़ होते रहे हैं। ये आप देखेंगे पाकिस्तान में यूज़ होने वाला पुराना एक नोट है जिसमें वायसराय हिंद जो था उसकी फ़ोटो इसके अंदर लगी हुई है, उर्दू भी लिखी हुई है साथ में और उसकी फ़ोटो लगी है। स्टैम्प है जी, और इस साइड पर ऐसे ही लगा हुआ है, पता नहीं किसके लिए लगा हुआ है, बाकी तो पूरी जगहों में लगता है। जहाँ पर ये मेरा ख्याल है कि म्यूज़ियम के लोग खुद बैठते थे वहाँ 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 पर ए सी है, बाकी जगहों पे तो सिर्फ पंखे यूज़ हो रहे हैं।
और ये यहाँ पे कुछ मूर्तियाँ वूर्तियाँ पड़ी हुई हैं, मैं आपको दिखाते लगता है ये बुद्धिज़्म के दौर की हैं। ये तो ये सामने काफ़ी बड़ी एक मूर्ति पड़ी हुई है, काफ़ी खूबसूरत भी लग रही है देखने में। और ये बुद्धा के दौर में जो दूसरी चीज़ें यहाँ पे यूज़ होती थी वो पड़ी हुई हैं। ये एक और स्टैचू है, मूर्ति है ये। तो ये बुद्धिज़्म और हिंदुज़्म से मुतल्लिक़ कुछ चीज़ें यहाँ पड़ी हुई हैं, मूर्तियाँ हैं, स्टैचू हैं, मंदिरों में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ जो चीज़ें यहाँ पे उनके हिस्से जो होते हैं मंदिर के वो यहाँ पड़े हुए हैं। ये मूर्तियाँ सामने आप देख सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ बड़े सगीर में मुसलमानों का दौर ज़्यादा रहा है पिछले 1500 साल में, लेकिन इसके अलावा आप जानते हैं कि बुद्धिज़्म तो उससे पहले हर थी, लेकिन हिंदुज़म भी यहाँ पर ऑलरेडी है इस एरिया में, सिखों का दौर भी आया। तो हर चीज़ से मुतल है, सिखों के दौर से मुतल चीज़ें जो है वो इंशाल्लाह आप अगली वीडियो में देख पाएंगे। तो दोस्तों ये था लाहौर म्यूज़ियम की वीडियो का पार्ट 1, पार्ट 2 आप कल देख पाएंगे। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी।